हाथी और यमराज। दोस्तों, एक समय की बात है। एक घने जंगल में एक बहुत ही शक्तिशाली और विशाल हाथी रहता था। उसकी ताकत के कारण जंगल के सभी जानवर उससे डरते थे। वह जहाँ भी जाता पेड़ पौधों को नुकसान पहुँचाता, छोटे जानवरों को डराता और अपनी शक्ति का घमंड करता था। समय बीतता गया और मृत्यु एक दिन अचानक उस हाथी की मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद उसकी आत्मा यमलोक पहुंच गई। वहां उसे यमराज के सामने प्रस्तुत किया गया। यमराज ने अपने दूतों से कहा, इस हाथी के कर्मों का लेखा जोखा लाओ। तुरंत एक बड़ा सा ग्रंथ खोला गया जिसमें हाथी के जीवन के सारे कर्म लिखे थे। आत्मविश्वास से बोला, मैं बहुत शक्तिशाली था। मैंने हमेशा अपनी मर्जी से जीवन जिया। मुझे स्वर्ग मिलना चाहिए। यमराज मुस्कुराए और बोले, शक्ति होना गलत नहीं है, लेकिन उसका उपयोग कैसा किया गया यही असली बात है। फिर यमराज ने उसके कर्म पढ़ने शुरू किए। तुमने कई छोटे जानवरों को बिना कारण डराया, पेड़ों को नुकसान पहुंचाया और अपने अहंकार में दूसरों की मदद कभी नहीं है। यह सुनकर हाथी घबरा गया। उसने कहा, मुझे तो लगा मैं राजा हूँ, मुझे सब कुछ करने का अधिकार है। यमराज गंभीर स्वर में बोले, वही होता है जो दूसरों की रक्षा करे, ना कि उन्हें सताए। तुम्हारी शक्ति तुम्हारा अभिमान बन गई थी और यही तुम्हारी सबसे बड़ी गलती थी। हाथी अब पछताने लगा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, हे यमराज, क्या मुझे एक मौका नहीं मिल सकता सुधारने का? यमराज ने कुछ क्षण सोचकर कहा, हर आत्मा को उसके कर्मों के अनुसार फल मिलता है, लेकिन तुम्हारे भीतर पछतावा सच्चा है, इसलिए तुम्हें एक और जन्म दिया जाएगा। लेकिन इस बार तुम्हें एक कमजोर प्राणी के रूप में जन्म मिलेगा, ताकि तुम दूसरों के दर्द को समझ सको। हाथी ने सिर झुका लिया और बोला, मैं इस बार अपने कर्मों को सुधारूंगा। इसके बाद उसे पुनर्जन्म मिला। इस बार वह एक छोटा और कमजोर जानवर बना, लेकिन उसने अपने पिछले जीवन से सीख ली। वह हमेशा दूसरों की मदद करता, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता और प्रेम से रहता। धीरे धीरे उसके अच्छे कर्मों के कारण सभी उसे पसंद करने लगे। अंत में जब उसका जीवन समाप्त हुआ तो यमराज ने मुस्कुराकर कहा, अब तुमने सच्चे जीवन का अर्थ समझ लिया है। यही सच्चा स्वर्ग है। दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको भी ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब